तो दोस्तों कैसे हो आप सभी। दोस्तों आज मैं बोर हो रहा था, सोचा आपके लिए एक वीडियो शूट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मेरा नाम है तरुण और आप देख रहे हैं ड्राइविंग कॉर्नर। मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि हाफ क्लच क्या होता है, उसका यूज़ कैसे करते हैं, उसके फ़ायदे क्या हैं और उसके नुकसान क्या हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं कि मैं आपको आज हाफ क्लच के बारे में बताने वाला हूँ। कई लोग ऐसा सोचते हैं कि हाफ क्लच ये होता है कि जब हमने क्लच को सिर्फ हाफ में प्रेस कर रखा होता है, मतलब क्लच हमारा ना तो पूरा अंदर प्रेस होता है और ना तो पूरा बाहर, मतलब उसको हाफ में रखना ही हाफ क्लच होता है। दोस्तों ऐसा नहीं होता। हाफ क्लच का मतलब ये होता है कि आपको क्लच को उस टाइम पे उस जगह पे रखना है जिसे हम बाइटिंग पॉइंट कहते हैं, जहाँ पर भी हमारी गाड़ी का फ्रिक्शन जोन होता है, जहाँ पर हमारे जो क्लच प्लेट्स होती हैं वो हमारे इंजन के फ्लाई व्हील के साथ अटैच हो चुकी होती है, मतलब जस्ट उसके फ्रिक्शन पे टिकी होती है, तो सारा लोड वो ले रही होती है। तो दोस्तों वो पॉइंट होता है हमारा हाफ क्लच का पॉइंट, जिसको कि हम बाइटिंग पॉइंट कहते हैं। दोस्तों हाफ क्लच का यूज़ कहाँ होता है? हाफ क्लच का यूज़ हम बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में करते हैं। ये ज़्यादातर सिटीज़ में यूज़ होता है क्योंकि हाईवे पर हमें ज़्यादातर क्लच की यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती नहीं है। सिटीज़ में जब हम स्लो चल रहे होते हैं तो बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में सामने वाली गाड़ी से डिस्टेंस बनाने के लिए आपको धीरे धीरे थोड़ा आगे बढ़ता रहना, ट्रैफिक के साथ धीरे धीरे आगे बढ़ना होता है। तो आपको अपना हल्का सा क्लच रिलीज़ करना होता है, स्लोली हमेशा अपना क्लच रिलीज़ करें और स्लोली आप हल्का आगे बढ़ना होता है, फिर आप क्लच अंदर प्रेस कर देते हैं और गाड़ी रोक देते हैं। तो ये हमारा बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में सिटीज़ में यानी कि मार्केट्स वगैरह में, मतलब लो जहाँ पर ट्रैफिक की डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, ट्रैफिक बहुत स्लो चल रहा होता है, आपने उस जगह पर हाफ क्लच का यूज़ करना है। तो दोस्तों अगर मैं आपको इसके बेनिफिट्स के बारे में बताऊँ तो इसके बेनिफिट्स में ये है कि हम हिली एरियाज़ में चल रहे होते हैं तो हमें इसका बहुत ज़्यादा ही बेनिफिट है, क्योंकि हमें वहाँ पे चलाने में हाफ क्लच बहुत ही ज़रूरी होता है। वरना हम क्या करते हैं, अपना क्लच रिलीज़ करते हैं और हमारी गाड़ी पीछे जा रही होती है तो हमें अपनी कार को हाफ क्लच में रोकना पड़ता है। तो ये इसका बहुत बड़ा बेनिफिट है और मैंने आपको ट्रैफिक में बता ही चुका हूँ इसके बारे में कि आप इसका यूज़ ट्रैफिक वाले एरिया में भी कर सकते हैं जहाँ आपको हल्का सा अपना क्लच रिलीज़ करना होता है। और अब इसके डिसएडवांटेज के बारे में आइए बात कर लेते हैं। तो डिसएडवांटेज में इसका यही है कि जब आप इसको चला रहे हैं, आप बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में चल रहे हैं, ठीक है, लेकिन होता क्या है, जब आप क्लच पे सिर्फ चलते हैं, एक्सेलरेटर यूज़ नहीं करते हैं, तो आपकी क्लच प्लेट बर्न होती है। वो इंजन के फ्लाई व्हील के साथ अटैच होके काफ़ी ज़्यादा उनमें ज़्यादा फ्रिक्शन होता है, जिसकी वजह से उस पर लोड आता है और वो बर्न होती है, जिससे आपकी क्लच प्लेट घिस सकती है और आपको उसको चेंज कराना पड़ता है। वैसे देखा जाए तो मेनली क्लच प्लेट 1,00,000 किलोमीटर या फिर 50,000 पर चेंज होती है। तो आपका अगर आप सिर्फ सिर्फ क्लच पर चला रहे हैं अगर आप अपनी गाड़ी को, तो आपकी क्लच प्लेट जल्दी बर्न हो सकती है। मेरी राय यही रहेगी कि आप अपनी कार को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सीलेटर और क्लच दोनों का यूज़ करें, लेकिन सिर्फ क्लच पर ना चलाएं। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपके लिए आगे भी ऐसी वीडियोज़ लेके आता ही रहूँगा। जय हिंद, जय भारत।